हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल असीम मॉनिटर पर। अगर दोस्तों आपको भी फेसबुक का रील्स वीडियो में या दोस्तों फेसबुक का वीडियो में आपको अगर साउंड नहीं दिख रहा है यानी साउंड नहीं आ रहा है, जैसे मैं आपको दिखाया तो फेसबुक का वीडियो आइकन में मैं आ चुका हूँ। यहाँ पर मैं देख रहा हूँ दोस्तों मेरे फेसबुक रील में जो फेसबुक का वीडियो उसमें मेरा दोस्तों यहाँ पर साउंड आ रहा है। मुझे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रहा, लेकिन मेरा पहले प्रॉब्लम था जो फेसबुक का जो वीडियो था उसमें दोस्तों साउंड नहीं आ रहा था। तो अगर आपके भी साथ सेम प्रॉब्लम चल रहा है, अगर आपका दोस्तों फेसबुक का वीडियो में रील में अगर आपको दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है तो कमेंट में जरूर बताना आपको कौन सा वीडियो में आपको साउंड नहीं आ रहा है। एंड दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा इसको आप कैसे सॉल्व करोगे, कैसे सही करोगे। 100% मैं आपको सॉल्यूशन देने वाला हूं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और अगर आप दोस्तों चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं हो तो लाइक कर लेना जरूर दोस्तों। इस वीडियो के अंदर मैं आपको इसका सॉल्यूशन देने वाला हूँ 100%। तो फर्स्ट आपको यहाँ से बैक कर लेना हो दोस्तों। बैक करने के बाद जो आपको पहला काम करना पड़ेगा, मोबाइल का जो आपको यहाँ पर प्ले स्टोर एप्लीकेशन है आपको मिल जाएगा गूगल प्ले स्टोर। तो इसका ऊपर क्लिक करके इसका दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च बार में आकर सर्च करना होगा फेसबुक। इस तरीके से आप फेसबुक सर्च कर लीजिएगा। अगर आपका दोस्तों फेसबुक एप्लीकेशन अपडेट आए तो पहले आप इसको अपडेट कर लीजिएगा, जैसे मेरा अपडेट किया हुआ है फेसबुक एप्लीकेशन मेरा अपडेट है। अगर आपका अपडेट दिखे तो पहले इसको आप अपडेट कर लीजिएगा। उसके बाद बैक करके दोस्तों सेकंड जो आपको काम करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको दिख जाए फेसबुक, तो इसका ऊपर आपको क्लिक करके रखना होगा। मैंने होल्ड करके यहाँ पर आपको कहीं पर भी आई बटन या ऐप इन्फो मिल जाएगा, जैसे मेरा यहाँ पर है। तो इसका ऊपर आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे क्लिक करोगे इस तरीके से पेज दिख जाएगा। तो इसका स्टोरेज में क्लिक करके दोस्तों इसका क्लियर कैचे कर लेना होगा फेसबुक का। और अगर आपको दोस्तों फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड पता है तो आप क्लियर डेटा भी कर सकते हो, नहीं तो दोस्तों मत कीजिएगा अगर पासवर्ड नहीं पता है। तो उसका बैक करके फोर्स स्टॉप कर लीजिएगा। फिर यहाँ से आपको दोस्तों बैक कर लेना होगा। आपको जो थर्ड काम करना पड़ेगा, आपको फेसबुक ओपन करना होगा। जैसे फेसबुक ओपन करोगे यहाँ पर आप देख लीजिएगा कि आपका दोस्तों फेसबुक के अंदर जो साउंड आ रहा है या नहीं। इसके बाद दोस्तों साउंड आ जाएगा, मैं आपको बोल रहा हूँ। अगर आपको फिर भी नहीं साउंड आ रहा है तो आप क्या कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको इस तरह से दिख जाएगा फेसबुक। उसका दोस्तों इसका प्रोफाइल में आपको क्लिक कर लेना हो फेसबुक का अपना। जैसे प्रोफाइल में क्लिक कर लेते हो यहाँ पर आपको नीचे मिल जाएगा हेल्प एंड सपोर्ट करके एक ऑप्शन। तो इसका ऊपर आपको क्लिक करके दोस्तों मिल जाएगा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। तो इसका ऊपर आपको क्लिक करके कंटिन्यू टू रिपोर्ट ए प्रॉब्लम है, इसका ऊपर आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे ही क्लिक कर लेते हो इस तरीके से पेज दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपको इंक्लूड में क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक जगह ऑप्शन मिलेगा सेटिंग करके एक ऑप्शन दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ नीचे की तरफ। जैसे कि यहाँ पर आपको मिल जाएगा सेटिंग, तो सेटिंग में क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको लिखना होगा जो मैं डिस्क्राइब इशू में जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ पर आपको लिखना होगा दोस्तों, जैसे यहाँ पर मैं आपको कर देता हूँ। ये मेरा हिंदी हो चुका था, इंग्लिश। यहाँ पर आपको लिखना होगा फेसबुक और रील्स रील्स और वीडियो और साउंड प्रॉब्लम, इस तरह प्रॉब्लम लिख दीजिएगा। उसका लिखना हाउ टू फिक्स। इसका यहाँ पर हाउ टू फिक्स लेकर आप थैंक्स लिख दीजिएगा, इस तरह से थैंक्स लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आप सेंड में क्लिक करेंगे दोस्तों, तो दोस्तों ये फेसबुक टीम के पास जाएगा एंड फेसबुक टीम बहुत जल्द ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व कर देगा। एंड यानी कि दोस्तों आपको यहाँ पर 2 से 3 घंटे आपका लग सकते हैं, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा अब से आप। एंड वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।